यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हो तो तुम अपने वीडियो में सही साउंड इफेक्ट नहीं लगा पा रहे हो, जिससे तुम्हारा वीडियो बोरिंग सी दिखता है। तो इसका सॉल्यूशन मैं बताता हूँ। प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना और वहाँ पर सर्च करना ब्लेंड लैब। जैसे तुम ब्लेंड लैब लिख के सर्च करोगे, दूसरे नंबर वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं इंस्टॉल नहीं करूँगा। सिंपली मैं यहाँ पर गूगल अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ। तो तुम भी अपने ऐप में गूगल अकाउंट क्रिएट कर लेना। क्रिएट हो जाने के बाद कुछ इस तरह से ऐप का लोगो ओपन होगा, तो इस परमिशन को अलाउ कर देना। फिर प्लस पर के साइड में जो कॉर्नर वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना। जैसे ही उस पर क्लिक करोगे यहाँ पर म्यूजिक का कैटेगरी देखने को मिल जाएगा। तो तुम्हें मैं यहाँ पर ट्रैप वाले म्यूजिक कैटेगरी चूज किया हूँ, तो तुम अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। फिर कोई एक म्यूजिक को यहाँ प्ले करके दिखाता हूँ। अब जैसे ही यहाँ पर आ जाओगे तो ट्राई डाउनलोड फ्री वाले ऑप्शन पर क्लिक कर